गाइस कैसे आप सब लोग, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आज हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर बोल। कल हमारे गांव में इतनी तगड़ी बारिश हुई थी, इस वजह से कीचड़ हो रही है गाइस। मतलब कि बंद हो चुकी है गाइस। हमारे घर तक पानी आ चुका था कल तक गाइस। कल हमारे घर तक पानी आ चुका था। तीन तगड़ी बारिश हुई थी, इस वजह से यहाँ पानी भर चुका है गाइस। इस वजह से इतना पानी भर चुका है गाइस, जैसे मैं तीन गाइस। चलो आज मैं तुम्हें पानी में ले चलता हूँ। इतनी तगड़ी बारिश हुई तो इतनी तगड़ी गाइस। चलो मैं तुम्हें पानी में ले चलता हूँ गाइस। ये मिलता है नेक्स्ट ब्लॉग में। 4th